नमस्कार दोस्तों, मेरी अनजान कविताएं भाग 18 में आपका स्वागत है। दोस्तों, जीवन का एक क्रम जिसमें प्रेम आपको छूता है, आपको एक सुख का अनुभव होता है, फिर विछोह होता है और फिर होती है उससे उत्पन्न होने वाली पीड़ा। एक समय पश्चात वो पीड़ा भी खत्म हो जाती है, शेष हो जाती है और उसके बाद आपको जीवन फिर से प्रेम दिखलाता है। कोई प्रीत की चादर लिए हुए आपकी ओर बढ़ता चला आता है, परंतु इस बार आप थोड़ी शंका में होते हैं, आप डरे हुए होते हैं क्योंकि आपका पिछला अनुभव बहुत सुखमय नहीं था। आप ये प्रश्न करते हैं कि भाई, ये प्रीत की चादर लिए हुए कौन आ रहा है, क्यों आ रहा है? कहीं इस बार भी तो छोड़ जाने के लिए नहीं, कहीं जिस पीड़ा को आप भूल गए हैं उसका स्मरण फिर से करवाने के लिए तो नहीं। इस प्रश्न के बाद आप इस प्रीत की चादर को ओढ़ना भी चाहते हैं, किंतु इस बार आपको एक आश्वासन चाहिए, आपको एक यकीन चाहिए कि जो भी इस प्रीत की चादर को लेकर आपकी ओर बढ़ते आ रहे हैं वो आपको छोड़कर नहीं जाएंगे। वो किसी भी रिश्ते नाते के लिए आपको नहीं नकारेंगे, वो पूरी दुनिया को छोड़कर आपको चुनेंगे। और आप ये कहते हैं कि यदि आपको ये आश्वासन मिल जाए तो ना सिर्फ आप उस हाथ को थामेंगे, उस प्रीत की चादर को अपने चारों तरफ लपेट लेंगे, ओढ़ लेंगे, आप उसको अपने जीवन में इस तरह से पिरो लेंगे जैसे वो कभी आपसे अलग थी ही नहीं, पृथक थी ही नहीं। आप सीने में छुपा लेंगे, आप सातों वचन देंगे, लेकिन आपको ये आश्वासन भी चाहिए। हाँ, इसके साथ आप ये भी कहेंगे कि भाई, इस बार यदि तुम जाओ तो फिर वापस मत आना, किसी भी रूप में मत आना, कभी मत आना। जब जाओ तो अपने साथ अपनी यादें भी ले जाना, क्योंकि वो बहुत पीड़ा देती है। मगर कहीं ना कहीं आपके हृदय में एक यकीन होता है कि शायद इस बार कोई वापस जाने के लिए नहीं आ रहा, कोई सदा को आपका हो जाने के लिए आपके पास आ रहा है। अब दोस्तों, मैं ये तो नहीं जानता कि हमारे अनजान कवि को ऐसा कोई अनुभव जीवन में हुआ है कि नहीं, किंतु उन्होंने इन अनुभवों को अपनी कविता में जरूर पिरोया है, जिसका शीर्षक है मेरे प्रीत की चादर। जी दोस्तों, मेरे प्रीत की चादर। तो ये कविता मैं आपके समक्ष अभी पेश करने वाला हूँ और इसमें वही भाव है जो मैंने अभी आपके साथ साझा किए। तो आइए दोस्तों, सुनते हैं आज की कविता मेरे प्रीत की चादर। चादर प्रीत की फिर से कहो क्यों ओढ़ आई है, चादर प्रीत की फिर से कहो क्यों ओढ़ आई है, ढक दिया है अंबर को ये घटा घनघोर छाई है। मुझे यूं फिर से छू करके जीना क्यों सिखाया है, मुझे यूं फिर से छू करके जीना क्यों सिखाया है, क्यों धुंध में मुझको ये रास्ता फिर दिखाया है। सुलगती धड़कनों को फिर मैं अब के सह न पाऊंगा, सुलगती धड़कनों को मैं फिर अब के सह न पाऊंगा, जो तुझसे कहा था वो किसी से कह न पाऊंगा। मगर इतना तो है शायद थाम कर हाथ जो मेरा, मगर इतना तो है शायद थाम कर हाथ जो मेरा, बस 2 कदम दे दे अगर तू साथ जो मेरा, बस 2 कदम दे दे अगर तू साथ जो मेरा। सच कहता हूं सुन ले तू, सच कहता हूं सुन ले तू, तुझे सीने में रख लूंगा, तुझे बाहों में ले लूंगा, तेरा हो जाऊंगा तुझको मैं सातों वचन दूंगा, तेरा हो जाऊंगा तुझको मैं सातों वचन दूंगा। दिला इतना यकीन मुझको कि एक मेरे लिए ही बस, दिला इतना यकीन मुझको कि एक मेरे लिए ही बस, इस पूरे जमाने को हर रिश्ते पुराने से तू मुंह मोड़ आई है, इस पूरे जमाने से हर रिश्ते पुराने से तू मुंह मोड़ आई है। फिर से होठों पे अब मेरे एक मुस्कान है थिरकी, ये चादर प्रीत की फिर से तेरे सर से जो है सर की। इस बार लेकिन तुम
कहीं फिर से न खो जाना, इस बार लेकिन तुम कहीं फिर से न खो जाना, इस बार जो आओ तो बस मेरे ही हो जाना। नहीं तो शाम बन जाना, नहीं तो शाम बन जाना, और फिर रात होते ही अंधेरे में सिमट जाना। मगर खुशबू तो फिर अपनी पीछे छोड़ ना जाना, मगर खुशबू तो फिर अपनी पीछे छोड़ ना जाना। आंखों से किए वादे कहीं तू तोड़ ना जाना। लहक जाना सितारों में मुझे तू याद ना आना, लहक जाना सितारों में मुझे तू याद ना आना। इस बार जो जाओ तो उसके बाद ना आना। लहक जाना सितारों में मुझे तू याद ना आना, इस बार जो जाओ तो उसके बाद ना आना। मगर ना जाने क्यों रहकर दिल मेरा है ये कहता, मगर ना जाने क्यों रहकर दिल मेरा है ये कहता, मेरी दुनिया में रहने को तू सब कुछ छोड़ आई है मेरे प्रीत की चादर जो तू यूं ओढ़ आई है, ये मेरे प्रीत की चादर जो तू यूं ओढ़ आई है। तो दोस्तों, आज की ये कविता यहीं शेष होती है। आप हमें कमेंट करके बताइएगा आपको ये कैसी लगी। यदि पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। अगले भाग तक मुझे और हमारे अनजान कवि को इजाज़त दीजिए। मिलते हैं अगले भाग में एक और अच्छी सुंदर मनोरम कविता के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।